नमस्कार, ग्रीटिंग्स फ्रॉम हार्ट केयर फाउंडेशन ऑफ इंडिया एंड मेड टॉक्स। मैं हूं डॉक्टर के अग्रवाल। खांसी बंद नहीं हो रही कोविड-19 में, तो क्या मैं एंटी एलर्जिक ले लूं? क्या मैं सिट्राजिन, मोंटेलुकास ले लूं? क्या मैं कोई और दवाई ले लूं? अवॉइड देम। अवॉइड any medicine which can cause further dryness. खांसी बंद नहीं हो रही, best is to take a product, a cough suppressant, then a cough expectorant, and the best cough suppressant is a codeine containing drug, but make sure that anti-allergic may not help. Namaskar.